हम सभी को लगता है हिचकी किसी की याद करने से आती है, पर असल में हिचकी आपके पेट में मौजूद डायफ्राम के एबनॉर्मल तरीके से कंस्ट्रक्शन करने की वजह से आती है। ये आपका डायफ्राम है जो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होकर सांस लेने में हेल्प करता है। डायफ्राम के साथ आपके वोकल कॉर्ड में मौजूद ग्लोटिस मसल भी खुलती और बंद होती है। इन शॉर्ट, डायफ्राम लंग्स और ग्लोटिस कोऑर्डिनेशन में काम करते हैं, लेकिन कभी कभी डायफ्राम नॉर्मल तरीके से कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स नहीं हो पाता, क्योंकि कई बार हम खाना जल्दी जल्दी खा लेते हैं या कार्बोनेट ड्रिंक्स पी लेते हैं, जिसकी वजह से हमारा स्टमक फूल जाता है और डायफ्राम पर प्रेशर पड़ने लगता है, जिससे डायफ्राम नॉर्मल तरीके से कॉन्ट्रैक्ट या रिलैक्स नहीं हो पाता, जिसकी वजह से डायफ्राम और ग्लोटिस का कोऑर्डिनेशन डिस्टर्ब हो जाता है और सांस लेते समय ग्लोटिस अचानक से बंद होने लगती है। ग्लोटिस के सडन क्लोज होने की वजह से एयर फ्लो इंटरप्ट होता है, जिससे हिकअप साउंड प्रोड्यूस होता है।